खांसी के घरेलू उपाय। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण एक घरेलू नुस्खे। खांसी के 12 बेस्ट घरेलू उपाय। पहला, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंद डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। हल्का गुनगुना पानी। जितना हो सके हल्का गुनगुना पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टी मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। हल्का गुनगुना पानी और नमक से गरारे। हल्का गुनगुना पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इससे रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। शहद और ब्रांडी। ब्रांडी को पहले ही शरीर गर्म करने के लिए मानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होगा। मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। आंवला। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटी ऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। अदरक तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। कलौंजी 1 चम्मच। लहसुन 5 से 6 कली 3 से 4 चम्मच शुद्ध सरसों के तेल में डालकर आग पर तब तक पकाएं जब तक लहसुन काला पड़ जाए। फिर आग से उतार कर ठंडा होने दें। इस तेल को पूरे शरीर पर मालिश करें और पैर के तलवे मालिश करके आग पर सेकें। ऐसा 2 बार करें। यदि ठंडक लगने के कारण खांसी आ रही है तो 2 से 3 दिन में ठीक हो जाएगी। कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। धन्यवाद।